आप लोग ठीक ठाक। वेलकम बैक टू द चैनल। आज मैं एक ऑफिशियल टूर पे फैसलाबाद जा रहा हूँ, तो सोचा कि आपको भी बताएं और आपको साथ लेके चलें। तो इस पूरे ट्रिप की जो भी मेरा ऑफिशियल टूर है, इसकी ट्रिप की सारी डिटेल्स देंगे और साथ लेके चलेंगे। देखते हैं कैसा ट्रिप रहता है। दुआ तो है कि अच्छा रहे। 2 दिन का ट्रिप है। कल सुबह फैसलाबाद से लाहौर जाना है, लाहौर से फ़्लाइट लेके फिर कराची आना है, क्योंकि फैसलाबाद से ट्यूसडे को डायरेक्ट फ़्लाइट कराची की नहीं थी। तो चलते हैं फिर। फ्लाइट अनाउंस हो गई है, सीट पर नहीं है। हमारा जा रही है, हमारा APB हमारा। अच्छा लेग स्पेस है, सीट में रीजनेबल है। फ्लाइट है ये बेसिकली, ये पेस्ट्री है। देखते हैं टेस्ट कैसा है, खा के बताते हैं।
सही है, इस एक्स्ट्रा महंगी पड़ी है नहीं नहीं, तो चल कोई नहीं, खैर हो गई, बट गुड एक्सपीरियंस, गुड एक्सपीरियंस। भाई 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 भाई, इस पर फ्लाइट शुरू हो गई, फिर टर्बुलेंस आई है, तो फैसलाबाद में लैंड करने वाले हैं, लेकिन थोड़ी सी टर्बुलेंस स्टार्ट हुई है, देखो। कर गए फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे, तो थोड़ी सी बम्पिंग हुई, बाकी तो बहुत ही सही। जी पहुँच गए फैसलाबाद और अब ऑफिस के काम के लिए निकलते हैं, फिर देखते हैं आगे क्या करना है, कहाँ जाना है। अब आपसे मिलेंगे जब होटल में चेक इन करेंगे।